اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. جناب قائد محترم امیر محترم حضرت علامہ پروفیسر ساجدی صاحب دیوکار علماء کرام بزرگوار دوست، یقیناً آپ قائد محترم کا بھی اور علماء کرام کے خطابات کافی دیر سے سماعت فرما رہے ہیں. عقیدہ ختم نبوت ضروریات دین میں داخل اور شامل، یعنی کوئی شخص اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وہ رسول کے ساتھ ساتھ آخری رسول تسلیم نہ کرنا. حدیث پاک ایسے ہی مسلم، آپ نے فرمایا جس یہودی اور عیسائی کے کان میں یہ آواز پہنچ کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا نبی ہونے کا اعلان کر دیا پھر وہ مجھ پر ایمان نہ لائے تو ایسا شخص جہنم میں جائے. پر نبی علیہ السلام والسلام اس بات کی خبر دے دی تھی کہ میرے بعد 30 یا اس سے بھی زیادہ، بعض روایات میں 30 اور اس سے اوپر 30 اور اس سے زیادہ کے الفاظ بھی موجود ہیں. فرمایا 30 یا اس سے بھی زیادہ ایسے آئیں گے لوگ جو کہیں گے، دعویٰ کریں گے کہ وہ نبی ہے، جبکہ میرے بعد قیامت تک کے لیے کوئی نبی کوئی رسول نہیں آئے. آپ کی نبوت جاری ہے، آپ کی ذات اس دنیا میں موجود نہیں ہے، لیکن آپ کی نبوت موجود ہے، آپ کی رسالت موجود ہے، آپ کی شریعت موجود ہے، اور آپ کی اطاعت اور اتباع پر ہی یہ قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور آپ کی اطاعت اور اتباع پر ہی اب جہنم اور جنت کا فیصلہ ہے. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محمد الفرق بین الناس، کہ میری ذات ہی ہے جو حق اور باطل کے درمیان فرق کر رہی ہے. جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا، جس نے میری نافرمانی کی وہ جہنم میں جائے گا. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہر بندہ جب فوت ہوتا ہے قبر میں جاتا ہے تو اس سے تین سوالات ہیں، حضرت صدیق سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے اور دنیا سے جائیں گے تو قبر پر ان سے یہی تین سوالات ہوتے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے من نبی تیرا نبی کون؟ اگر تو وہ جواب میں یہ بات کہہ دے کہ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً اس کے لیے قبر روشن ہے. گویا آپ کے بعد کسی کے بارے میں سوال نہیں ہو، دنیا میں کیسے ہو قبر میں بھی سوال، قبر میں بھی آپ کی نبوت کا آپ کی رسالت کا اقرار قبر میں بھی کرے گا. گویا یہ ایسا عقیدہ ہے جس کے بارے میں قبر میں پوچھا جا رہا ہے، تو معمولی عقیدہ نہیں ہے جس سے بندہ چھوڑ دے یا جس کی طرف پرندہ توجہ نہ کرے یا پرواہ نہ کرے. یہ ایسا عظیم عقیدہ ہے کہ قبر کے اندر بھی پوچھا جا رہا ہے کہ تیرا نبی کون ہے، تیرا رسول کون ہے. اور میں کہا کرتا ہوں یقیناً جب مرزا مرا ہوگا تو قبر میں گیا ہوگا تو اسے پوچھا گیا ہوگا کہ تیرا نبی کون ہے، پھر آپ ذرا سوچیں وہاں کیا ہوگا ہوگا جب اس نے کہا ہوگا. توجہ ہے آپ؟ اب بتائیں کہ وہ جواب اس کا کیا ہو کہ میں نبی ہوں خود نہ ہو سکوں، یا کہے گا کہ ہاں حالات تصور کریں پھر قبر میں حالت اور کیفیت کیا ہو.
कब्र के अंदर सवाल है, जरूरी है, लाजिम है कि खत्म नबूवत का इकरार करें कि मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब इसके बारे में सवाल ही नहीं, हुजूर के बाद किसी के बारे में कब्र में पूछे नहीं जाएगा, कोई और जवाब ही नहीं हो सकता, तो फिर ये कैसे हो सकता है कि कोई और नबी और कोई और रसूल हुजूर के बाद क़यामत तक आए। ये अकीदा इतना आम है कि अभी आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में नहीं आए, नहीं बनाए गए। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी अपने जसद और रूह के दरमियान, अपने मट्टी और रूह के दरमियान थे हजरत आदम अलैहिस्सलाम, यानी अभी बने नहीं थे। तो अल्लाह के यहाँ ये लिखा हुआ था कि मोहम्मद मुस्तफ़ा आखिरी नबी, आखिरी रसूल। इसी तरह क़यामत वाले दिन इसी अकीदे का इज़हार होगा, जब सैयदना ईसा बिन मरियम फरमाए, जब सारी दुनिया मुख्तलिफ अम्बिया अलैहिस्सलाम के पास जाएगी। मशहूर हदीस है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास कि हमारी सिफारिश करें, अल्लाह तबारक व तआला हिसाब व किताब को शुरू फरमा दो। आप यही फरमाए हम मिला रहे, मेरे अलावा किसी और के पास जाओ। इसी तरह हजरत नूह अलैहिस्सलाम फरमाए, यही अल्फाज हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में, जब ईसा बिन मरियम के पास आएंगे तो यही फरमाएंगे, इज़हबू इला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज ये मकाम, ये शान, ये इज्जत अजमत है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उनके पास जाएं और वो आपके पसवारिश करेंगे। क्यों? कि वो अल्लाह के आखिरी रसूल, आखिरी नबी है। गोया मैदान माशर में भी इसी अकीदे का इजहार होगा, खत्म नबूवत के अकीदे का बयान होगा, चर्चा होगा, और ईसा बिन मरियम सारी दुनिया को ये कहेंगे कि मोहम्मद मुस्तफ़ा के पास जाएं, वही अल्लाह के आखिरी नबी, आखिरी रसूल है। तो नबूवत आपकी ज़ात पर खत्म हो चुकी है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, जब मुसैलमा कज़्ज़ाब की तरफ से दो बंदे आए थे कासिद पर, तो नबी अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा था कि आपका मुसैलमा के बारे में क्या नजरिया, क्या अकीदा है। तो उन्होंने कहा था कि वो अल्लाह के नाऊज़ु बिल्लाह, वो अल्लाह के नबी, हमारा ईमान है, ये हमारा अकीदा है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि आपके बारे में कोई मशावरत करें, आपके बारे में कोई मीटिंग या इजलास करें। उसी वक्त आपने फरमा दिया था, अगर ये कानून न होता कि सफीरों को कुछ नहीं कहा जाता, कास्तों को कुछ नहीं कहा जाता, तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी गर्दनें उतरवा देता। गोया खत्म नबूवत का अकीदा ईमानियात के अंदर है कि जिस शख्स ने नबूवत का हुजूर के बाद दावा की, उसका दावा उसके कुफ्र की, उसके इस्तेदाद की दलील है। बल्कि उलमाए उम्मत ने लिखा है कि अगर कोई शख्स हुजूर के बाद दावा नबूवत करे और जो बंदा उसके दावा नबूवत पर उससे दलील मांगे इस नजरिए और इस अकीदे के साथ, एक होता है कि उसको लाजवाब करने के, उसकी जिल्लत और रसवाई के, उसके जवाब के लिए, उसके रद्द के लिए दलील मांगना, ये ईमान है, यकीन है कि ये झूठ है, ये दज्जाल है, ये कज़्ज़ाब है, ये झूठ बोल रहा है, इसका दावा दुरुस्त नहीं है, इस बुनियाद पर दलील मांगना तो जवाब की हक़ उलमा ने लिखा है। लेकिन अगर कोई इस इरादे और नीयत से दलील मांगे कि हो सकता है यार ये जो कह रहा है कि मैं नबी हूं, तो इससे दलील मांगते हैं कहीं ये हो ही ना, तो दलील मांगने वाला भी काफिर हो जाता है, दलील मांगना भी कुफ्र है। जब ये बात तय हो चुकी कि हुजूर के बाद कोई नबी नहीं आ सकता, याद रखे अहले हदीस के जवानों, मैं आपसे गुजारिश और एक सवाल करना चाहूंगा, और इसी पर बात मैं अपने इख्तिताम की तरफ लाना चाहूंगा, इसलिए कि मैंने हक मारा है खतीब पाकिस्तान हजरत मौलाना आज़म यूसुफ कुदरी साहब, क्योंकि नंबर के हिसाब से और तशरीफ आवरी के हिसाब से उनका हक था। तो बहरहाल ये सिलसिला उनके साथ मेरे साथ चलता रहता है, वो भी अक्सर हक मार लेते हैं, तो मैं भी बार दफ़ा दीगा मुश्ती उनसे कर लेता हूँ। उनके साथ एक खास अकीदत मोहब्बत है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए, अगरचे वो दिल से मुझसे मोहब्बत नहीं करते लेकिन मैं उनके साथ दिल से करता हूँ। अल्लाह ताला इस मोहब्बत में जिस तरह मेरे दिल में मोहब्बत है, अल्लाह ताला उनके दिल में भी इसी तरह मोहब्बत रहा है। इसी तरह हजरत प्रोफेसर अब्दुल्ला साहिद साहब मौजूद है, जो मैं नहीं चाहता कि खुतबाए इज़ाम को मेरी वजह से जो है ज़्यादा इंतज़ार की इज़ामत जो है वो बर्दाश्त करें। वैसे भी मुझ पर पाबंदी थी, मैं मरकज़ी जमीयत अहले हदीस सिटी गुजरांवाला का मशहूर
कि उन्होंने इस पर कोशिश की और ये पाबंदी खत्म करवाई। और मैं ये भी नहीं चाहता कि आज ही तकरीर पर दोबारा पाबंदी लग जाए, इसलिए मैं इन्हीं अल्फाज पर जो है वो इत्तेफाक करूंगा। जब ये बात तय हो गई कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी और रसूल नहीं आ सकता, ये हमने आपको पढ़ा दिया, आपको समझा दिया और सारी उम्मत का यकीदा बन गया, तो अब कोई अगर दावा करे कि मैं नबी हूं तो उससे दलील मांगना और उसकी तरफ तवज्जो करना और उसके दलायल पे गौर करना सिवाय कुफ्र के और क्या हो सकता है। जब तय हो गई बात, तय हो गई कि मोहम्मद मुस्तफा के बाद कोई नबी और रसूल आ सकता ही नहीं, ये पढ़ा दिया, ये समझा दिया, अब तो कोई बंदा कहेगा यार फलां बंदा नबूवत का दावा कर रहा है या मिर्जे ने किया है, तो हो सकता है वो हो, उसके दलायल पे या उसकी बातों पे या उसकी किताबों पे गौर करें, कहीं हो ही ना। जब तय हो चुका कि मोहम्मद मुस्तफा के बाद कोई नबी आ सकता ही, इसी तरह मैं आपसे मुखातब हूं, जरा तवज्जो फरमाए, जब ये बात तय हो चुकी और हमारे अकाबरीन हमारे उलमा हमारे अकाइदीन आज तक ये तकरीरें करते रहे कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे सहाबा जन्नत के वारिस, क्या ख्याल है? सारे सहाबा किराम साहब आदल है, साहब ईमान है, जन्नत के वारिस और हकदार है, ये बात तय हो चुकी, बयान हो चुकी, लिखा जा चुका। अब कोई बंदा उठता है और कहता है फलां सहाबी ठीक नहीं, फलां सहाबी ठीक नहीं, और आप में से कोई बंदा तवज्जो करे, ये जो कह रहा है सहाबी ठीक नहीं, फलां सहाबी ठीक नहीं, फलां सहाबी से ये किया वो किया, उसकी बातों पे कान धरे, उसकी बात को सुने और कहे कि हो सकता है वो ठीक हो, वो कैसे ठीक हो सकता है जो कहता है मोहम्मद मुस्तफा के सहाबा ठीक नहीं, वो ठीक हो सकता है? रसूलुल्लाह के सहाबा नाउज बिल्ला ठीक नहीं और ये ठीक है? वो कहता है सहाबा को बुरा कहो और मुझे अच्छा कहो, सहाबा इकराम की तकफीर करो और उनकी तौहीन करो, तनकीस करो और मुझे मानो कि मैं ठीक हूं, मैं सही हूं। आज इस गै गुजरे दौर में आपको ठीक कहे और मुस्तफा के सहाबा को बुरा कहे, आपके खिलाफ बोले तो फिरका वरीयत है, आपके खिलाफ बात करें तो ये तशद्दुद है, और सहाबा इकराम के खिलाफ ये बात की जाए तो ये इस्लाम है और ये उनका हक है। याद रखिए, जिस तरह खत्म नबूवत के मसले को हमारे अकाबरीन ने हल किया था, इंशाल्लाह वक्त आ रहा है और ये मसला हल होगा, और तौहीन सहाबा के बारे में जो नमूस सहाबा बिल सेनेट से अमीर हमारी जमात के कायद डॉक्टर हाफिज अब्दुल करीम साहब ने पेश किया और मंजूर हुआ है, आपने हजरत अमीर साहब को सवाले से खिताब क़यादत की, उस हवाले से कोशिशें हुई और वो मंजूर हुआ, और इंशाल्लाह वक्त आएगा वो कानून बन के रहेगा और इंशाल्लाह साहब रसूल के दुश्मनों पर सजा लागू होते अपनी आंखों से देखेंगे इंशाल्लाह। नारे तकबीर अस्मत सहाबा मुकाम सहाबा शान सहाबा मुकाम सहाबा। तय हो चुकी बात कि हर सहाबी नबी नहीं, इस तरह नहीं, हर सहाबी नबी हाथों को हिलाकर हर सहाबी नबी हर सहाबी नबी हर सहाबी नबी 33 वाली पढ़ो शाबाश, हर सहाबी नबी आवाज आवे बार तक चौक तक जाए, हर सहाबी नबी मिल के आवाज हाथ उठा के जरा आवाज आए आगे अहले इस्लाम का गैरत का ईमान का इजहार करें, हर सहाबी नबी हर सहाबी नबी हर सहाबी नबी, जो न माने वो जो न माने वो अल्लाह तबारक वताला इसी अकीदे पर जिंदा रखे, इसी पर मौत दे। तफसीली गुफ्तगू इंशाअल्लाह फिर अकूल को लिहाजा वस्तफुल्ला वाल मुस्लिम व आखिर दावा।